गार्डन में काम करती हुई ये जो चिड़िया थी वो बारिश में भीग गई थी, उड़ नहीं पा रही थी। फिर मैंने इसको हाथ में ले लिया, बड़े आराम से बैठ गई। और फिर क्या, मैंने फिर सोचा ये थोड़े से अच्छी महसूस करने लगी। फिर इसको मैंने अपने पेड़ पे छोड़ दिया। आज़ाद किसी को पक्षी को बंदी नहीं बनाना चाहिए, आज़ाद छोड़ देना चाहिए। फिर मैंने इसको छोड़ दिया। मैं और आज़ाद से पहले इस चिड़िया को जो जब मेरे हाथ में बैठी हुई थी तो उसको ये एहसास हो गया था कि जो है उसको मुझसे कोई डर नहीं है, मैं उसको नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी। तब ये बहुत ही आराम से भी मेरे ऊँट पर बैठी हुई थी। और ये देखिए, और मैं उससे पूछ भी रही थी मम्मा कहाँ है, फिर मैंने उसको जो आज़ाद कर दिया था।